राम राम भाई शरण है। तो आप सभी का स्वागत है हमारी अपनी दुकान चंडीगढ़ टायर सर्विस पास दुकान में। तो आज हम आपको बताने वाले हैं कि यहाँ पर किस किस रेंज के और किस क्वालिटी के टायर मिलते हैं। तो कैमरा मैन पहले इस पर फोकस करो, इस टायर पे, इस पर माड़ा दिखाओ, ये ऊपर माड़ा दिखाओ, ये पीछे। तो भाई सब किस क्वालिटी के टायर मिलते हैं। 90-95% टायर जो ओरिजिनल रेट होता ना, उसके एक टायर के रेट में चारों टायर मिल जाएंगे और चलेंगे उनसे कहीं ना कहीं ज़्यादा। बाहर के टायर होते हैं, फुल स्पीड के टायर होते हैं और बढ़िया क्वालिटी के टायर होते हैं। भाई गोदाम दिखा दे भाई अपना सारा, और वीडियो डाल कर तो भाई साहब आप सभी ने देख लिया होगा हमारे शोरूम का नज़ारा, कितने टायर हैं, कितनी एवरेज है। होलसेल का ज़्यादा काम, बाकी एक आधे ग्राहक को भी दे देते हैं हम, खोज करेंगे भाई। तो भाई साहब पूरा हरियाणा में रेट का चैलेंज है, चाहे कोई गाड़ी हो, स्विफ्ट, सेंटर हो, आर्टिका, फॉर्च्यूनर, चाहे कौन सी कार हो, पूरे हिंदुस्तान मूसे के टायर मिल जाएंगे 26 नंबर तक के। चाहे ऑटो हो, चाहे बग्गी हो, चाहे क्या के टायर हो, रिम समेत। तो किसी भाई ने भी लेने हो, सस्ते टायर लेने हो बढ़िया क्वालिटी में, यहाँ से लेके जाओ, एक बार ट्राई जरूर करो। हमारा नंबर नीचे हमने मेंशन कर दिया है, यहाँ से आओ, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके आए, उसके लिए विशेष